अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये यम्मी टाली 6 आइसक्रीम है। नर्स फुआरा चौक, टीआई खान। तो दोस्तों ये हमारी न्यू गाड़ी है, ये ली है। अब यहाँ पे गाड़ी खड़ी है और यहाँ पे यम्मी टाली 6 आइसक्रीम गाड़ी है। ये देखें सारी लाइटिंग वगैरह है ना। बाकी ये हमारी न्यू गाड़ी है।